अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू नासर अली 92 यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज का जो हैमस्टर कॉम्बैट वाला मोर्स कोड है उसको हम डिटेक्ट करते हैं। साइफर मोर्स कोड जो होता है तो उसे डिटेक्ट करने के लिए आपने क्या करना होगा, लेफ़्ट साइड पे अर्न पर टैब पे आपने 2-3 बार क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं डेली साइफर लिखा हुआ है, इसके सामने 1 मिलियन टोकन दिखाई दे रहे हैं। जब आप इस कोड को डिटेक्ट कर लेंगे तो ये 1 मिलियन टोकन आपके अकाउंट में जमा हो जाएंगे। आज का कोड जो है उसका नाम है पंप, PUMP। और इस कोड को कैसे डिटेक्ट करना है, तो पहले जो लेटर P है उसको डिटेक्ट करने के लिए पहले डॉट देना होगा। डॉट के लिए आपने सिर्फ एक बार क्लिक करना है और 2 बार डैश देना होगा। डैश के लिए आपने थोड़ा सा प्रेस करके छोड़ना है और फिर से डॉट आ जाएगा। U के लिए डॉट डॉट डैश देना है। M के लिए डैश 2 बार और P के लिए डॉट फिर 2 बार डैश फिर डॉट देना है। तो हम अभी पहले P लिखते हैं। P के लिए पहले डॉट देना है, फिर 2 बार डैश देना है, फिर डॉट देना है। देखें मैंने P लिखा है, आपने इसी तरह लिखना है। अभी U लिखने के लिए आपने 2 बार डॉट देना है, फिर थोड़ा सा प्रेस करना है तो U आ जाएगा। M के लिए आपने 2 बार डैश देना है, जल्दी जल्दी प्रेस करके छोड़ना है इसे। और P के लिए आपने पहले डॉट देना है, फिर 2 बार डैश देना है, फिर डॉट देना है। तो हमारा आज का जो मोर्स कोड है वो डिटेक्ट हो चुका है। देखें हमें इससे 1 मिलियन टोकन मिल चुके हैं, वो हमारे अकाउंट में जमा हो चुके हैं। आपने कोशिश करनी है इसमें से लाजमी फ़ायदा उठाने के सेक्शन में आकर आपने डेली रिवार्ड लाजमी क्लेम करना है। इसके साथ साथ आज का जो कॉम्बो है इसे भी हम मुकम्मल करते हैं। तो ये जो 3 का कॉम्बो है इसकी 2 पॉइंट्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। एक यूट्यूब गोल्ड बटन है, दूसरा स्टेकिंग है और तीसरी पॉइंट मैं आपको लास्ट में बताता हूँ इसी वीडियो में। तो फ्रेंड्स, यूट्यूब गोल्ड बटन जो है ये हमें स्पेशल वाले सेक्शन में मिल जाएगा। तो आपने स्पेशल वाले सेक्शन में आना है, यहाँ पे यूट्यूब गोल्ड बटन पे क्लिक करना है, गो अहेड पे क्लिक करना है। तो आपका आज का जो कॉम्बो की पॉइंट नंबर 1 है ये मुकम्मल हो जाएगी। देखें हमारी पॉइंट नंबर 1 मुकम्मल हो चुकी है। अभी हमें पॉइंट नंबर 2 पे जाना है। पॉइंट नंबर 2 है स्टेकिंग। ये देखें ये मार्केट में आपको मिलेगा। आपने यहाँ पे आना है और गो अहेड पे क्लिक करना है। तो आज की हमारी दूसरी जो पॉइंट है स्टेकिंग कॉम्बो की ये भी हो चुकी है। अभी जो तीसरी पॉइंट है मैंने आपको नहीं बताई शुरू में, क्योंकि उस तस्वीर में दिखाई नहीं दे रही थी आपको। वो है लीगल में आपको आना है लाइसेंस बांग्लादेश। तो आपने इस पर क्लिक करना है, लाइसेंस बांग्लादेश आपने यहाँ पे ढूंढना है। ये देखें ये लाइसेंस बांग्लादेश है, मेरे पास पहले से अनलॉक की हुई है। मैंने सिर्फ गो अहेड पे क्लिक करना है। तो देखें ये हमारी तीसरी पॉइंट भी हो चुकी है और आज का हमारा कॉम्बो मुकम्मल हो चुका है और हमें 5 मिलियन पॉइंट्स इसमें से भी मिल चुके हैं। तो इसी तरह आपने ये पॉइंट्स मुकम्मल करने, देखें लेवल भी हमारी अप हो चुकी और आपने अपना प्रॉफिट पर आवर लाजमी बढ़ाना है और डेली टैप करके यहाँ से भी अपने कॉइन हासिल करने हैं। क्या है कि इसकी कम्युनिटी बढ़ती जा रही है, तो जितना बेहतर हो सके सब जो इसके ऑप्शन हैं उनको आपने यूज़ करना है। क्योंकि अगर आप यूज़ नहीं करेंगे तो हो सकता है इतनी बड़ी कम्युनिटी है, कोई ऐसी कंडीशन आ जाए और हमें कुछ भी ना मिले इसमें। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड करूं वो लाजमी से आपको मिल सके।